Hello, dear students. I am Dr. Sarang Dhote. Today, our next topic is that is amino compounds. These amino compounds, contain that is NH3 groups. Okay, NH3 groups. So that these are the very important again. In this case, we are going to discuss one by one, that is introduction, nomenclature, basicity, chemical synthesis, and chemical reactions. So let's start with the amino compounds. The basic structure of amino compounds contain that is NH2 groups, that is this is the amine groups as a functional group. And due to this presence of amine group, it's called as the amino compounds, that is hydrocarbon derivative of ammonia. Okay, hydrocarbon derivative of ammonia is known as that is amino compounds. Okay, we know that the formula of ammonia is NH3. Formula of ammonia is NH3. This is the ammonia. Now, in this case, ammonia NH3 is there. If suppose one of the hydrogen is replaced by suppose alkyl groups, then structure will be NHRNH2. This is the alkyl amine. Like that, second hydrogen is also replaced, third hydrogen can be replaced. So like that, there is a derivative of ammonia. In this case, these are the amino compounds where this is the NH2 groups as a functional groups. Now, next introduction is the amines are classified into primary amines, secondary amines and tertiary amines. So how it can be classified? To see that if suppose only one hydrogen is replaced by the ammonia, is replaced by the alkyl group, here only one alkyl group is there, then it is known as the primary amine. If suppose there are the two alkyl groups and one hydrogen is there, then it is known as the secondary amine. If suppose all the hydrogens are replaced by the alkyl groups, then it is known as tertiary alkyl amine. Like that, due to this presence of lone pairs of electrons, this is the lone pairs of electrons. Due to presence of this lone pair electrons, this it can donate the lone pair of electron and other alkyl group is also be added. During that, it is known as the quaternary ammonium salt. Remember this thing? This is the quaternary ammonium salt. In later, we will discuss this, how it is formed the quaternary ammonium salt. So, these are the primary amines, secondary amines and tertiary amines. Next, we are going to discuss the nomenclature. This is a very important. Listen carefully and watch carefully. So, let's see. In case of a primary amines, normally nomenclature जो होता है उसमें दो systems होते हैं. One होता है IUPAC nomenclature and another one is the common name system. The common name system is very easy. For example, CH3NH2. Common name system is very easy. It is known as methyl amine. If suppose the CH3, CH2, NH2 is there, then it is known as ethyl amine. Ethyl amine. Very easy, ethyl butyl, like that. But in case of IUPAC nomenclature, generally we are alkane plus amine. The rule is that alkane plus amine, that is methane plus amine, but during the clubbing these both the words, you should drop this E. Okay, example. Now see, methane plus amine, to iska naam ho jayega methane. Yaha par E nahi aayega, methanamine. This is methanamine. Iska kya rahega naam? Ethanamine. E drop hona chahiye. Yes, jaise methane plus amine. So, यहाँ पर E drop हो जाएगा, तो methanamine, like that. So, it is a very easy in case of a primary amine. But,
सेकेंडरी अमाइन अगर रहेगा तब क्या नाम होगा? तो देखो अभी यहां पर सेकेंडरी अमाइन के केस में ना, इन केस ऑफ सेकेंडरी अमाइन, सेकेंडरी अमाइन मीन्स व्हाट? देर आर द टू अल्किल हैलाइड्स, टू अल्किल ग्रुप्स आर देयर, सॉरी टू अल्किल ग्रुप्स आर देयर लाइक दैट. नाउ फर्स्ट सी द एग्जांपल. इफ सपोज बोथ द अल्किल ग्रुप्स आर सेम, दोनों भी अल्किल ग्रुप्स अगर सेम होंगे उस समय उसको क्या बोला जाएगा? दोनों भी अल्किल ग्रुप्स आर सेम है तो कॉमन नेम सिस्टम में काफी ईजी रहेगा. दोनों भी सेम होगा तो आप लिखोगे डाई मिथिल अमाइन. क्या नाम रहेगा इसका? डाई मिथिल अमाइन. बट अगर सपोज अल्किल ग्रुप्स अभी डिफरेंट है, बोथ द अल्किल ग्रुप्स आर डिफरेंट, दैट इज यहाँ पर है सी टू एच फाइव एंड हियर इज द वन सी एच थ्री ग्रुप, तो तब उसका नाम कैसे लिखेंगे? तो देन गो फॉर अल्फाबेटिकल रूल. यहाँ पर अल्फाबेटिकल रूल रहेगा. अकॉर्डिंग टू अल्फाबेटिकल रूल पहले कौन आएगा? ई, दैट इज इथिल में से ई आएगा, उसके बाद आएगा मिथिल. तो इसका नाम क्या रहेगा? इथिल मिथिल अमाइन. क्या नाम रहेगा इसका? इथिल मिथिल अमाइन, इस टाइप से नाम रहेगा उसका. बट आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के समय इसका नाम क्या रहेगा? तो वो भी देखो अभी, दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, नाउ सी, एक जो ग्रुप होगा इसको बनाना पड़ेगा आपको सब्स्टिट्यूएंट. क्या बनाना पड़ेगा आपको? सब्स्टिट्यूएंट बनाना पड़ेगा और दूसरे को बनाना पड़ेगा मेन. ठीक है, तो जब ये सब्स्टिट्यूएंट होगा, ठीक है, इन केस ऑफ अ सब्स्टिट्यूएंट जब होगा तब उस समय आप जो है, ओके, आप जो है स्टार्ट करोगे एन से. ध्यान में रखना, दिस एन, ओनली वन एन इज देयर, एन मिथिल. क्या लिखोगे आप? एन मिथिल मिथेनामाइन. क्या नाम लिखोगे आप? एन मिथिल मिथेनामाइन. बट अगर सपोज बोथ द अल्किल हैलाइड्स आर डिफरेंट है, डिफरेंट टाइप से है, तब आप क्या करोगे? तो यहाँ पर अभी ध्यान में रखना, जब भी दोनों भी अलग रहेंगे तो जिसके पास नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा है वो बनेगा आपका पेरेंट, दैट इज ये रहेगा आपका पेरेंट, और आप इसको इथेनामाइन ही लिखोगे. और ये आपका क्या बन जाएगा फिर? सब्स्टिट्यूएंट. तो आप इसको नाम कैसे लिखोगे? एन मिथिल इथेनामाइन. रिमेंबर दिस थिंग, दोज ग्रुप हैविंग द मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन इट एक्ट्स एज द पेरेंट, वेयर एज द लेस नंबर ऑफ कार्बन हैविंग अ इज ट्रीटेड लाइक अ सब्स्टिट्यूएंट लाइक दैट. दिस इज द, नाउ दिस इज रिगार्डिंग व्हाट? सेकेंडरी अमाइन. बट इफ सपोज देर आर द टर्शियरी अमाइन्स आर देयर, इन केस ऑफ अ टर्शियरी अमाइन, इफ सपोज देर इज अ टर्शियरी अमाइन, सो व्हाट विल हैपन? लेट सी. आईयूपीएसी कॉमन सिस्टम, सपोज टर्शियरी अमाइन्स आर देयर, टर्शियरी अमाइन, एग्जाम्पल आर एन आर आर. सो हियर वी शुड राइट एन एन डैश, ओके, एन एन डैश, स्टार्टिंग विथ व्हाट? एन एन डैश. नाउ सपोज सी एच थ्री एन सी एच थ्री सी एच थ्री लाइक दिस. नाउ हियर बोथ द ऑल दीज अल्किल अल्किल ग्रुप्स आर सेम, मिथेन मिथेन मिथेन, सो दैट वी शुड राइट हियर फॉर द कॉमन नेम सिस्टम ट्राई इथिल, सॉरी ट्राई मिथिल अमाइन, कॉमन नेम सिस्टम ट्राई इथिल अमाइन. इफ सपोज टू आर सेम एंड थर्ड वन इज अ डिफरेंट, देन इन दिस केस अगेन अल्फाबेटिकल रूल, सो इथिल, बट डी शुड बी कम फर्स्ट, सो द डाई मिथिल इथिल अमाइन. नाम क्या रहेगा इसका? डाई मिथिल इथिल अमाइन.
बट अगर सपोज तीनों के तीनों अगर डिफरेंट होंगे, तीनों के तीनों अगर डिफरेंट होंगे तो C3H7 एंड CH3 C2H5, तब आप इसका नाम क्या लिखोगे? सबसे पहले आएगा इथिल, मिथिल, प्रोपिल, अमाइन, लाइक दैट। ओके नाउ अभी बात करेंगे IUPAC नॉमेनक्लेचर की। आउट ऑफ दिस थ्री, व्हेन द ऑल दीज ग्रुप्स आर सेम, तो आउट ऑफ दीज थ्री वन विल बी ट्रीटेड लाइक अ पैरेंट एंड अदर वन विल बी सब्स्टिट्यूएंट। एक को पैरेंट बना लो और बाकी सभी को सब्स्टिट्यूएंट बना लो। तो फिर जो पैरेंट रहेगा उसका आप क्या कर दोगे? मिथेनामाइन। जैसे यहाँ पर CH3 मिथेन है तो उसको उसके साथ लगा दो अमाइन, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा मिथेनामाइन, हो गया। यहाँ पर दो CH3 ग्रुप है, दो सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप है यहाँ पर। ओके, वी नो दैट एक के लिए लिखेंगे आप एन, बहुत हारे सेम, इसलिए आप क्या लिखोगे? NN डायमिथिल मिथेनामाइन। आप क्या लिखोगे? NN डायमिथिल इथेनामाइन, लाइक दैट। अभी यहाँ पर देखो दो ग्रुप सेम है एंड थर्ड वन इज अ डिफरेंट। जिसके पास नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा होते हैं उसको बनाना पड़ता है पेरेंट, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा इथेनामाइन। क्या लिखूंगा मैं? इथेनामाइन। तो इसको कैसे लिखेंगे? अगेन एन कॉमा एन डायमिथिल। क्या लिखेंगे? एन कॉमा एन डायमिथिल इथेनामाइन। इन दिस केस एक C2H5 ग्रुप है, एक CH3 ग्रुप है और एक C3H7 ग्रुप है। ज्यादा नंबर किसके पास है? C3H7 के पास सबसे ज्यादा नंबर है, तो वो रहेगा आपका पैरेंट। तो उसका नाम क्या रहेगा? प्रोपेनामाइन, प्रोपेनामाइन, इस टाइप से। बट यहाँ पर स्टार्टिंग कैसे करोगे? एन इथिल अल्फाबेटिकली, एन इथिल, एन मिथिल प्रोपेनामाइन। सो दीज आर द नॉमेनक्लेचर्स, दीज आर द nomenclatures of what? Amino compounds, like that. Remember, for a tertiary case there should be the N N dash. In case of a secondary only N is there, in case of a primary there is a no prefix of N. Now we are going to discuss the most important topic of this section, is the basicity. In case of amine, the nitrogen contain one lone pair is there, and there is a electronegativity difference between the nitrogen and hydrogen. This nitrogen and hydrogen, there is a electronegativity difference, and unshared electrons is also there, so that this lone pairs of electron can easily donate. ये जो होते हैं electron pair, वो donate कर सकते हैं। And we know that according to Lewis theory, जो कोई भी ग्रुप लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर डोनेट करता है तो उसको बेस बोला जाता है। सो दैट दिस अमाइन इज अ बेसिक इन नेचर का होता है। ये कैसे होता है? बेसिक नेचर का होता है अमाइन। अभी यहाँ पर एक हो गया फैक्ट, दूसरा फैक्ट, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन रिच कंपाउंड इज देयर। ओके, इलेक्ट्रॉन रिच कंपाउंड इज देयर, तो सो दैट यहां पर ये जो होते हैं इलेक्ट्रॉन्स होने की वजह से ये अमाइन जो होते हैं इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट ग्रुप पर अटैक कर सकते हैं, जहां पर जिनके पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं, ठीक है। इसलिए उनको बोला जाता है न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियस लविंग होता है ये, ध्यान में रखना। Those who are having the higher those who are the electron rich, they are attracted towards a positively charged compounds, so that they are the nucleophiles. Or those who are having the less number of electron, they are attracted towards the electron, they are the electrophile. ये जो होता है amine, it is a basic in nature का होता है और ये nucleophilic भी होता है, ठीक है। ये basic nature का है, कैसे पता चला? When this amine NH2, ये अगर suppose किसी acid के साथ जब भी react होगा, इट गिव्स अ सॉल्ट, क्वार्टरनरी सॉल्ट फॉर्म होता है यहाँ पर RNH3X-, इस टाइप से इसके ऊपर आता है पॉजिटिव चार्ज, बिकॉज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को डोनेट किए जाते हैं, लाइक दैट। सो दीज आर द सॉल्ट, ये जो सॉल्ट बना है इससे पता चला है कि अपना अमाइन जो है इट इज अ बेसिक इन नेचर का होता है। ये कैसे होता है? बेसिक इन नेचर का होता है। दीज अमाइंस आर सोल्यूबल इन वाटर,
सोल्यूबल इन वाटर बट इनसोल्यूबल इन, ये जो होता है इनसोल्यूबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, इनसोल्यूबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट लाइक ईथर. ओके, लाइक ईथर. सो दीज आर द बेसिसिटी ऑफ व्हाट अमीनो कंपाउंड्स. ये यहाँ पर बेसिक जो चीज़ें थी वो पता चली है. अभी यहाँ पर आपको कुछ डिफरेंस याद रखने हैं. ओके, डिफरेंस याद रखने हैं. व्हाट इज दैट डिफरेंस, तो वो देखो वन बाय वन चेक करने वाले हैं अभी डिफरेंस. चलो देखो, मैं बात करूंगा. नाउ वी आर टू डिफरेंशिएट द बेसिसिटी कैरेक्टर विद बिटवीन अमोनिया एंड दैट इज अल्किल अमाइन, दैट इज आर एन एच टू. इन दोनों में से सबसे ज़्यादा बेसिक कैरेक्टर का कौन रहेगा वो चेक करना है. नाउ रिमेंबर वन थिंग, द बेसिक कैरेक्टर ऑफ अमाइन कैन बी इंक्रीज बाय इंडक्टिव इफेक्ट. क्या हो सकता है इंडक्टिव इफेक्ट, सिंपल वे से बताता हूँ मैं. इफ सपोज ये जो दो लोन पेयर है, ये इलेक्ट्रॉन्स जो दो लोन पेयर है, ये अगर इजीली अगर डोनेट होते, फास्ट अगर डोनेट होते, देन इट इज़ अ गुड बेसिक, मोर बेसिक. तो फिर ये ज़्यादा जल्दी डोनेट किस टाइप से करेंगे, तो नाउ सी अल्किल ग्रुप जो होता है. ओके, अल्किल ग्रुप इज अ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप. दिस अल्किल ग्रुप इज वॉट, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है. एंड दिस इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इज समटाइम्स इज शोन बाय EDG, शॉर्टकट इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप. दिस अल्किल ग्रुप्स आर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग, सो दैट ऑन दिस नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीजेस. अगर ये अल्किल ग्रुप इलेक्ट्रॉन देगा तो नाइट्रोजन के ऊपर भी डेंसिटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ेगी. एंड हेंस नाइट्रोजन जो होता है फिर वो ईजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा. बट इन केस ऑफ अमोनिया, अपने पास जो अमोनिया है, अमोनिया के पास सभी के सभी हाइड्रोजन्स अटैच है. ये हाइड्रोजन जो होते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग भी नहीं है और इलेक्ट्रॉन खींचने वाले भी नहीं है, ये न्यूट्रल है. तो सो दैट एज कम्पेयर टू दिस अल्किल, दैट इज केस नंबर ए, एज कम्पेयर टू केस नंबर ए, दिस इज अ केस नंबर बी, एज कम्पेयर टू केस नंबर ए, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ईजीली डोनेट नहीं होते हैं, ये ईजीली डोनेट नहीं होते. सो दैट इन केस ऑफ अमोनिया एंड अल्किलामाइन, अल्किल अमाइंस आर मोर बेसिक दैन अमोनिया. रिमेंबर दिस थिंग, अल्किल अमाइन आर मोर बेसिक दैन अमोनिया ड्यू टू द इंडक्टिव इफेक्ट, एंड दैट इंडक्टिव इफेक्ट इज नथिंग बट द प्लस आई इफेक्ट. रिमेंबर दिस थिंग, अगर कोई इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है सिस्टम को तो उसको प्लस आई इफेक्ट बोला जाता है. अगर कोई इलेक्ट्रॉन्स रिमूव करता है फ्रॉम द सिस्टम, देन इट इज नोन एज अ माइनस आई इफेक्ट. ओके, सो दीज आर द बेसिसिटी कंपैरिजन बिटवीन द अमोनिया एंड अल्किलामाइन. ये एक दूसरा भी बात करेंगे, दूसरा एग्जांपल. नाउ नेक्स्ट एग्जांपल इज द कंपैरिजन बिटवीन प्राइमरी अमाइन, सेकेंडरी अमाइन एंड टर्शरी अमाइन. ओके, नाउ सी व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग एंड व्हाट विल बी द ऑब्जर्व्ड. नाउ प्राइमरी अमाइन्स आर एन एच टू लोन पेयर, सेकेंडरी अमाइन आर एन आर एच, टर्शरी अमाइन आर लोन पेयर, अल्किल ग्रुप अल्किल ग्रुप. ओके, सो this one is the primary, this one is the secondary, this one is the tertiary. अभी आपको मैंने बताया था जितने ज़्यादा अल्किल ग्रुप्स नाइट्रोजन को अटैच होंगे उतना फास्ट वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकते हैं. इसलिए जितने ज़्यादा अल्किल ग्रुप्स होंगे वो वाला ग्रुप क्या रहेगा, मोर बेसिक कैरेक्टर का रहेगा. तो यहाँ पर मैं अगर बात करता हूँ तो टर्शरी के पास तीन अल्किल ग्रुप्स है, वेयर एज इन केस ऑफ सेकेंडरी देयर आर ओनली टू अल्किल ग्रुप्स, वेयर एज इन द प्राइमरी देयर आर ओनली सिंगल अल्किल ग्रुप्स. तो नंबर ऑफ अल्किल ग्रुप सबसे ज़्यादा टर्शरी के पास है, तो सो दैट टर्शरी वाला शुड बी मोर बेसिक दैन सेकेंडरी दैन प्राइमरी. ये
एक्सपेक्टेड था, बट ये ट्रेंड नहीं मिलता है। एक्चुअल ट्रेंड ऑब्जर्व कौन सा होता है? तो देखो, सेकेंडरी इज मोर बेसिक दैन प्राइमरी दैन टर्शरी, सॉरी टर्शरी देन प्राइमरी। एक्सपेक्टेड 3-2-1 बट ऑब्जर्व इज 2-3-1। तो यहाँ पर अभी एक एक्सेप्शनल केस आ गया कि टर्शरी जो है वो सेकेंडरी से कम बेसिक कैरेक्टर क्यों शो करता है, क्योंकि नंबर ऑफ प्लस आ इफेक्ट जितना जितना बढ़ेगा उतना बेसिक कैरेक्टर भी बढ़ेगा, बट यहाँ पर उल्टा हो रहा है। उसके पीछे का रीज़न क्या है तो समझ लो अभी यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा समझ लो। स्टेरिक फैक्टर ये वर्ड आता है, ये जो होता है नाइट्रोजन, सो मेनी टाइम्स वी कैन से डैट दिस कैन बी डोनेटेड, दिस कैन बी डोनेटेड। डोनेशन मीन्स वाट, इलेक्ट्रॉन जो होते हैं नाइट्रोजन को छोड़ के बाहर नहीं जाते हैं। यहाँ पर दूसरा इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट ग्रुप ऐड होता है, ठीक है, दूसरा इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट ग्रुप क्या होता है, ऐड होता है। मैं अगर सेकेंडरी के स्ट्रक्चर की अगर बात करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये अल्किल ग्रुप बल्की होते हैं, यानी उनका साइज़ बड़ा होता है, सो दैट वो इतनी ही जगह ब्लॉक करते हैं। तो अगर कोई दूसरा ग्रुप अगर अटैक करेगा, फॉर एग्जाम्पल ये अटैकिंग करने वाला ग्रुप है, तो ईजिली इस लोन पेयर पर अटैक कर सकता है, दैट मीन्स लोन पेयर डोनेट हो गए। बट अगर मैं बात करता हूँ टर्शरी में, तो टर्शरी का प्रॉब्लम क्या है, तो यहाँ पर देखो टर्शरी के जो लोन पेयर्स होते हैं ना वो ढक जाते हैं ड्यू टू दिस बल्की ग्रुप, यहाँ पर कोई भी अटैक नहीं कर पाता है। सो दैट इन केस ऑफ अ टर्शरी देर इज अ क्वाइट डिफिकल्ट टू अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल ऑन दिस इलेक्ट्रॉन, एंड हेंस टर्शरी इज लेस बेसिक दैन सेकेंडरी। ओके, टर्शरी इज लेस बेसिक दैन सेकेंडरी। नेक्स्ट वन इज प्राइमरी। इन दिस केस एज कंपेयर टू अ प्राइमरी, टर्शरी कैन डोनेट इलेक्ट्रॉन्स, यानी वो बॉन्ड फॉर्म कर सकता है, बिकॉज प्लस आई इफेक्ट सबसे ज़्यादा है टर्शरी में एज कम्पेयर टू प्राइमरी, इसलिए प्राइमरी भी कम बेसिक रहेगा एज कम्पेयर टू टर्शरी। एंड एक्चुअल ट्रेंड इज सेकेंडरी सबसे ज़्यादा बेसिक सिटी शो करेगा एज कम्पेयर टू, सॉरी सेकेंडरी सबसे ज़्यादा शो करेगा बेसिक कैरेक्टर एज कम्पेयर टू टर्शरी, एज कम्पेयर टू प्राइमरी, एंड एज कम्पेयर टू NH3 अमोनिया। दीज आर द करेक्टेड टर्म्स एंड दीज आर द नॉट एक्सेप्टेड। ओके, दीज आर द रिमेंबर थिंग। अगेन मैं आपको बताता हूँ कि ये जो होता है दैट इज अ सेकेंडरी, इसके पास स्टेरिक फैक्टर कम होता है, इसलिए वो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो इजीली अवेलेबल होते हैं फॉर अ बाइंडिंग, सो दैट सेकेंडरी वाला इट इज़ मोर बेसिक दैन टर्शरी दैन प्राइमरी दैन अमोनिया। सो दिस इज द बेसिक कैरेक्टर, ओके, दीज आर द बेसिक कैरेक्टर दैन ऑफ वॉट अमोनियो कंपाउंड्स अमीनो कंपाउंड्स। ओके, नाउ नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस द कंपेरिजन, बेसिसिटी कंपेरिजन बिटवीन एलिफैटिक अमाइन एंड एरोमेटिक अमाइन। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नाउ सी, सपोज बेंजीन रिंग NH2 एंड इसका कंपैरिजन करेंगे किसके साथ, दैट इज R NH2 के साथ। रिमेंबर बेंजीन इज इलेक्ट्रॉन रिच, बेंजीन इज व्हाट, इलेक्ट्रॉन रिच, बट देयर इज वन प्रॉब्लम, ये जो कार्बन होता है ये दिस इज अ sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन एंड दिस इज अ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, सो दैट इट पुल्स द इलेक्ट्रॉन टूवर्ड्स इट सेल्फ। ये जो कार्बन होता है नाइट्रोजन के ऊपर के सभी इलेक्ट्रॉन्स अपने तरफ खींच लेता है, ओके, सभी के सभी इलेक्ट्रॉन्स अपने तरफ खींच लेता है। खींचने के वजह से ये जो लोन पेयर्स है ना ये रेजोनेंस में चले जाते हैं और ये यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं, एंड ड्यू टू दिस रेजोनेंस दिस लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज नॉट अवेलेबल ये इजीली अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। तो सो दैट अरोमेटिक वाले जो अमाइंस होते हैं इट इज़ अ लेस बेसिक दैन प्राइमरी एलिफैटिक अमाइंस।
एलिफैटिक अमाइंस जो होते हैं सबसे ज़्यादा बेसिक होते हैं एज कम्पेयर टू अरोमेटिक अमाइंस। इसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बता दिया है, इसके पीछे का रीज़न होता है ड्यू टू द रेजोनेंस, जो जो इलेक्ट्रॉन्स पेयर होते हैं डोनेट ए डीलोकलाइज यानी घूमते रहते, विच इज़ ड्यू टू दिस विच इज़ नॉट अवेलेबल फॉर द बॉन्डिंग फॉर द डोनेशन। अब यहाँ पर जब भी इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेंगे ना नाइट्रोजन, तो यहाँ पर एक चीज़ फॉर्म होती है उसका नाम आपको पता होना चाहिए। जब भी ये रेजोनेंस शो करेगा तो यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ओके। और ये जो होता है इसको बोला जाता है एनिलिनियम आयन, रिमेंबर दिस नेम एनिलिनियम आयन, एंड दिस इज अ मोर स्टेबल एनिलिनियम आयन इज मोर स्टेबल, इसलिए इलेक्ट्रॉन्स जो दिए हैं वापस लेने का भी नहीं सोचेगा। एंड हेंस द एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन एरोमेटिक अमाइंस आर लेस बेसिक देन एलिफेटिक, दीज आर द बेसिक कैरेक्टर, ओके। नाउ दैट मीन्स एनिलीन NH2 इट इज लेस बेसिक देन मिथिलामाइन, मिथिलामाइन सबसे ज़्यादा बेसिक रहेगा। बट हाँ, अगर सपोज इसको फॉर एग्जांपल इसके पास अगर सपोज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अगर प्रेजेंट होगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यानी सिस्टम में से इलेक्ट्रॉन खींचने वाला ग्रुप अगर प्रेजेंट होगा, तब बेसिसिटी जो होती है वो डिक्रीज होती है। बेसिसिटी क्या होगी? डिक्रीज होगी। वेयर एज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर प्रेजेंट होगा इस बेंजीन रिंग के पास, देन बेसिसिटी जो होती है वो इंक्रीज होगा। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यानी कौन से सपोज मैंने NO2 ग्रुप अटैच कर दिया, माइनस SO3H ग्रुप को अटैच कर दिया, या फिर एसिडिक ग्रुप को अगर अटैच किया, या फिर अल्किल हैलाइड को अटैच किया, तब यहाँ पर बेसिसिटी डिक्रीज होगा। वेयर एज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप की अगर मैं बात करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल OCH3 ग्रुप मिथॉक्सी ग्रुप को अगर ऐड करता हूँ, अल्किल ग्रुप्स को अगर ऐड करता हूँ, तब यहाँ पर बेसिक कैरेक्टर जो है वो क्या होगा? इंक्रीज होगा, ओके। क्या होगा? इंक्रीज होगा। सो ये जो है अभी तक आपने जो पढ़ा है वो सब कुछ है बेसिसिटी के रिलेटेड, विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम क्वेश्चंस इसी पर ही आने वाले हैं। तो ध्यान में रखना बेसिसिटी इज मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। We are going to discuss the next portion is the method of preparation. We can prepare the aromatic compounds, okay, by using a simple reduction method. In earlier lecture we already discussed that. If suppose अभी मेरे पास nitrobenzene अगर है, NO2 अगर है, मैं अगर suppose इसका एसिडिक मीडियम में अगर मैं इसको रिड्यूस करता हूँ, नाइट्रोबेंजीन एसिडिक मीडियम में अगर मैं रिड्यूस करता हूँ, दैट इज टीन प्लस HCl और रैनी निकल के साथ अगर मैं करता हूँ, या फिर मैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ अगर मैं इसको रिड्यूस करता हूँ, तो मुझे यहाँ पर एरोमेटिक अमाइन मिलेगा, दैट इज एनिलीन। सो ये एक मेथड होती है, बाय दिस वी कैन प्रिपेयर दैट इज एनिलीन, ठीक है। ये एक मेथड होती है, आपकी सिलेबस में बस एक ही मेथड गिवन है, तो यहाँ पर उसको याद रखना आपको, दैट इज एनिलीन। दूसरा एक मेथड होता है वो है एलिफैटिक के लिए, आप अल्किल हैलाइड के साथ अगर आप अमोनिया मिक्स करते हुए जाओगे तो आपको स्टेप बाय स्टेप NH3 चाहिए, यहाँ पर NH2 मिलेगा, और अगर फर्दर अगर आप उसमें और अगर आप अल्किल ग्रुप ऐड करोगे उसमें, तो फिर आपको वहाँ पर सेकेंडरी वाला मिलेगा, और अगर उसमें अगर आपने अल्किल हैलाइड ऐड किया तो आपको वहाँ पर टर्शरी वाला मिलेगा, और फाइनली और एक बार आपने अगर किया तो तब आपको मिलेगा यहाँ पर क्वार्टरनरी अमोनियम सॉल्ट, ठीक है। क्या मिलेगा आपको? क्वार्टरनरी अमोनियम सॉल्ट। इसको बोला जाता है एग्जॉस्टिव मिथिलेशन, इसको क्या बोला जाता है? एग्जॉस्टिव मिथिलेशन। सो दीज आर द प्रिपरेशंस ऑफ व्हाट? अमीनो कंपाउंड्स। सो अभी जो है आपने अभी तक आज क्या क्या डिस्कस किया, ज़्यादा लेक्चर्स नहीं लेंगे,
अभी तक आपने क्या क्या डिस्कस किया? तो अभी तक आपने बेसिक कैरेक्टर डिस्कस किया है, ये नॉमेनक्लेचर भी डिस्कस किया है। बेसिक कैरेक्टर्स में आपने सब कुछ पॉइंट्स कवर कर लिए हैं, दैट इज़ अ प्राइमरी सेकेंडरी अमाइन, टर्शरी अमाइन में से विच वन इज़ द मोर बेसिक लाइक दैट। उसके बाद फिर आपने इलेक्ट्रोफिलिक सॉरी इलेक्ट्रोफाइल कैसे अटैक करेगा, ऑन द बेसिस ऑफ दैट आपने एक दो रिएक्शंस भी देख लिए हैं। नेक्स्ट आपने देखा है कि अरोमेटिक अमाइन्स मोर बेसिक होते हैं कि एलिफेटिक अमाइन्स मोर बेसिक होते हैं, ये भी आपने देख लिया है। सो ये जो था ये आज के लिए इतना ही है। ठीक है, आज के लिए इतना ही है, अभी रुक जाते हैं, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट। सो थैंक यू, थैंक यू।